तो स्वागत है आप सभी का मिशन धरती के 8वें दिन में। आज जब मैं पौधा लगाने जा ही रहा था तभी देखता हूँ कि मेरा गाड़ी पंचर हो गया है, जिसके बाद टायर को मिस्त्री खोल के बनाने लगते हैं और मैं इधर सोचता हूँ कि खर्चा कितना होगा भाई, और फाइनली 50 रुपया में मेरा गाड़ी बन के क्लियर हो जाता है। जिसके बाद मैं आ जाता हूँ नर्सरी में पौधा लेने के लिए। यहाँ से 2 पौधा लेकर निकल जाता हूँ जंगल के तरफ, और हमें यहाँ पहले से ही देर हो रही थी। जिसके बाद हम लोग यहाँ पेड़ लगाने का कार्यक्रम शुरू कर देते हैं और गड्ढा खान के रेडी करते हैं भाई। जिसके बाद एक पेड़ मैं लगाता हूँ और एक पेड़ मैं अपने मित्र को लगाने के लिए दे देता हूँ। जिसके बाद ये पेड़ लगाता है और डायरेक्ट हम लोग निकल जाते हैं यहाँ से अपने घर के तरफ।